गाइस आपको एक सब्सक्राइबर के अंदर मिल सकता है आपका एक सुपर बाइक जिसका नाम है ग्लैमर। आपको एक सब्सक्राइबर और एक शेयर से आपका एक कमेंट से मिल सकता है आपको सुपर बाइक। और गाइस आप ये हम बात करने वाले हैं गिव अवे के बारे में। आपको पता ही होगा यार, मैंने स्टेटस में डाल दिया था कि क्या अनाउंसमेंट होने वाला है मेरे चैनल पे। और गाइस आज का जो अनाउंसमेंट है वो गिव अवे, और बहुत ही खतरनाक गिव अवे होने वाला है। खतरनाक धमाल का जो गिव अवे होने वाला है वो बहुत ही अलग लेवल के हो गया। तो बहुत लोग यूट्यूबर या गाइस देते हैं ना, जिससे कि आपका 1 मिलियन सब्सक्राइबर में देते हैं यार, आपका ये क्या था 10 मिलियन सब्सक्राइबर में देते हैं यार। उस तरह का यार गिव अवे नहीं होगा। आज गिव अवे होगा, बस आपको 1 लाख सब्सक्राइबर में आपको गिव अवे में मिल जाएगा। आपको पता नहीं कि कौन होगा लक्की जिसको मिलेगा वो चीज़, जिसका मैं वीडियो में आगे ही बात करने वाला हूँ। उस चीज़ को मिलेगी, उस चीज़ को मतलब अलग ही लेवल पे उस चीज़ मिलेगी आपको। तो जैसे कि हम बात करने वाला है आपको लक्की ड्रॉ, जैसे कि इस लक्की ड्रॉ में सबको कुछ नहीं मिलने वाला। जैसे कि आप तो यार ये गेम खेल को वो गेम खेल, इस चीज़ का कोई स्पॉन्सर नहीं है इस वीडियो में गाइस। तो इस वीडियो में स्पॉन्सर के मतलब कोई चीज़ कैसे अवेलेबल नहीं किया गया है। तो आज हम बात करेंगे यार गिव अवे के बारे में, जिसके कुछ ही पॉइंट पर आपको बताने वाले हैं कि यार किस तरह से गिव अवे में आप शामिल हो सकता है। आपको मिल सकता है एक सुपर बाइक, जिसको हम बात करने वाले हैं इसके आगे ही। और गाइस मैं आपको अगर ये लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहता, इस चीज़ के लिए आपको यार सब्र बेसब्री से कि यार आपको क्या ही मिलेगा गिफ्ट के अंदर। और गिफ्ट को अंदर जैसे कि यार आपको इस सुपर बाइक को लेने के लिए बस आपको 3 ही चीज़ करने होंगे, जिसको यार आपको मैं अभी स्टार्टिंग में ही बता दे रहा हूँ यार। पहला आपको यार कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा, आपको शेयर करना होगा हर एक पार्टनर के पास स्टेटस, जितने भी स्टेटस देखते हैं उसके पास आपको स्टेटस लगाना होगा यार। पहला हो गया यार आपको सब्सक्राइब करना, दूसरा होता है शेयर करना, और तीसरा होता है आपको कमेंट करना। ठीक है, जैसे यार आपका जितना भी लवली कमेंट होगा उस हिसाब से आपको देख के दिया जाएगा ये सुपर बाइक। और गाइज आप अगर गिव अवे की बात करके हम गिव अवे क्या करें, तो यार गाइज आप बता दें कि मैं गिव अवे कर रहा हूँ इस चीज़ का। जैसे कि आपको पता ही होगा यार इस चीज़ का गिव अवे कर रहे हैं, देख लो आप। ठीक है, ये बाइक जो सुपर बाइक होती है यार, लॉक हो गया। जैसे कि गिव अवे आप देख सकते हैं इस बाइक का होने वाला है गिव अवे, आप फोकस में आप देख सकते हैं इसको। और गाइस इसका यार मॉडलिंग का बात करें तो अभी इसका रेट चल रहा है 66,700 इसका रेट चल रहा है अभी पे। तो इसका हम ज़्यादा नज़र नहीं डालने वाले, इसके अंदर रेट कितना है वो सब कुछ नहीं डालेंगे। बस आपको ये सुपर बाइक आपको मिलेगी यार। आप बताएंगे कितने सब्सक्राइबर में आपको ये चीज़ मिलेगी। ठीक है, तो अभी गाड़ी की नहीं बात कर रहे थे, तो इस चीज़ का देखो यार, जैसे बेसिकली होता है कि यार 1 मिलियन तो ज़्यादा टाइम हो जाता है 1 मिलियन। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको मिलेगी, आपको 1 लाख सब्सक्राइबर में आपको ये चीज़ मिल जाएगी। और यार इसको फैंटेसी को जीतने के लिए आपको बस 2 ही चीज़ करने होंगे। और ठीक है, जैसे कि आप मेरे सब्सक्राइबर होना चाहिए, और गाइस आप लवली से कमेंट कीजिए इस वीडियो पे यार। देखो जितना जिसका लवली कमेंट होगा, सबसे ज़्यादा बढ़िया कमेंट जिसका भी होगा उसको मिलेगा यार ये सुपर बाइक। और आपको जितना भी शेयर करना है, आपका एक शेयर से भी आपको ये गाड़ी मिल सकती है। मैं आपको शेयर चेक करूँगा कि आप कितने लोग क्या शेयर किए, उस हिसाब से आपको ये मिल सकती है। ठीक है, जैसे कि यार ग्लैमर गाड़ी तो अभी मैंने खरीद के नहीं दिखाया, तो उस टाइम में मैं अभी 1 लाख सब्सक्राइबर के अंदर वो गाड़ी ले लूंगा यार। तो आपको गिव अवे के अंदर आपको कुछ नहीं करना होगा, आपका डिलीवर खुद घर में ही होगा यार उस गाड़ी। बस आपको बस एक प्यार से कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब, मेरे सब्सक्राइबर अनिवार्य कि आप सब्सक्राइबर मेरा होना चाहिए। आप चीज़ को पूरा फैला दीजिए इंडिया में क्या गिव अवे हो रहा है ग्लैमर गाड़ी का 1 लाख सब्सक्राइबर में। तो ये मौका है जीतने का आपको ये गाड़ी। तो फटाफट से वीडियो को बस यहीं तक करते हैं एंड, और लास्ट तक वीडियो आप देखने के लिए धन्यवाद।